सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दिस वीडियो इज ब्रॉट यू बाय न्यू पार्क ट्रेडिंग कंपनी एंड MB ट्रेडिंग कंपनी। चेक डिस्क्रिप्शन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। Assalamualaikum beautiful friends, my name is Ali from Dubai and you are watching PK Bikes channel। तो फ्रेंड्स, आज हम आपकी डिमांड पर रिव्यू करने जा रहे हैं यूनियन स्टार 76 2018 मॉडल का। और इस रिव्यू में आपको जो है इस बाइक को स्टार्ट करके इसका साउंड टेस्ट भी करवाया जाएगा। उसके अलावा फ्रेंड्स, हम लास्ट में बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और लेंगे इस बाइक का थोड़ा सा डिमांड। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाए कि भैया हम चलते हैं अपने इस रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है आपके यूनियन स्टार 2018 की फर्स्ट लुक। आप ये देख सकते हैं कि इसकी हेडलाइट जो है एक नई डिज़ाइन, एक नई लुक इसको दे दी गई है। यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि इस हेडलाइट में जो बल्ब यूज़ किया गया और ये जो हेडलाइट पूरी तैयार की ये स्टैनले कंपनी की है। और अभी आप इसके जो है इशारे देख सकते हैं, इसके इंडिकेटर्स आप देख सकते हैं कि तकून टाइप के नए डिज़ाइन के इशारे इसमें लगाए गए हैं, जो कि पहले राउंड टाइप के आते थे और इसमें LEDs यूज़ की जाती थी, जबकि अब इसमें बल्ब यूज़ किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, आप इसका हॉर्न देख सकते हैं। हॉर्न को जो है कम्प्लीटली कवर किया गया है ताकि पानी वगैरह इसमें एयर वगैरह की वजह से हॉर्न की जो आवाज़ है वो कम ना हो। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं यूनियन स्टार का लेबल इसमें फ्रंट पर जो है लगाया गया है। नीचे आप इसके जो है शॉक्स वगैरह देख सकते हैं, जो कि एक नॉर्मल शॉक्स हैं जो अमूमन जो है 70s में यूज़ किए जाते हैं। और आप इसके फ्रंट मड गार्ड भी देख सकते हैं, जो कि स्टेनलेस स्टील का इसमें एडजस्ट किया गया है। उसके अलावा आप इसके फ्रंट टायर की ग्रिप भी देख सकते हैं, जो कि स्ट्रेट लाइंस के साथ है। इसको आप टोटली जो है मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये ग्रिप आप देख सकते हैं जो कि स्ट्रेट लाइंस हैं, और इस साइड पर भी आप देख सकते हैं कि दूसरी साइड पर भी देख सकते हैं। और आपको बताता चलूँ कि इसकी जो फ्रंट की 3 या 4 लाइंस हैं वही जो है वो रोड पर ग्रिप कर रही होती हैं। इसके अलावा आपको बताता चलूँ फ्रेंड्स, इसके फ्रंट टायर में जो है ड्रम ब्रेक्स का यूज़ किया गया है। और इसका जो फ्रंट टायर है वो 2.25 साइज़ के साथ मुश्तमिल है। और इसमें अगर मैं बात करूँ इसकी स्पोक्स रिम्स की, तो ये एक 17 इंचज़ का जो है स्पोक्स रिम्स है। उसके अलावा इसमें जो टायर यूज़ किया गया है वो पैंथर का टायर इसमें यूज़ किया गया है। पैंथर भी एक अच्छी कंपनी है, बुरी कंपनी नहीं है। सर्विस और पैंथर का अगर कंपैरिजन किया जाए तो पैंथर जो है ज़्यादा पायदार मानी जाती है सर्विस से। उसके अलावा आपको ये भी पता चलूँ फ्रेंड्स, इसका जो बैक टायर है वो है 2.5 बाई 17 स्पोक्स रिम्स के साथ। और बैक टायर पे भी आपको बताता चलूँ कि ड्रम रबर्स का जो है इस्तेमाल किया गया है। और ये आप इसका जो है बैक ब्रेकिंग सिस्टम भी देख सकते हैं, जिसमें एक जो है गोल्डन कलर के जो है पार्ट्स यूज़ किए गए हैं। उसके अलावा आप अब इस मीटर की बात कर लेते हैं। इसका आप यह है, इसमें स्पीडोमीटर दिया गया है। इसमें इसकी स्पीडोमीटर में आप देख सकते हैं कि 120 किलोमीटर पर हॉर के हिसाब से इन्होंने बताया हुआ, लेकिन ऐसा नहीं होता। फ्रेंड्स, आपको बताता चलूँ ये जो बाइक है 80 से 85 किलोमीटर पर हॉर के हिसाब से चलने की सलाहियत रखते हैं, 70 cc जितने भी हैं। उसके अलावा एक नई चीज़ ये है इसमें कि ये एक 90 क्यूबिक सेंटीमीटर है, वो मैं आपको बाद में बात करूँगा। फिलहाल अभी आप इसके मीटर को देखिए कि इसके मीटर में जो है इन्होंने लाइट का ऑप्शन दिया है। और जो इस साइड पर राइट साइड पर देखें तो कोई भी इस स्विच वगैरह इसमें एडजस्ट नहीं किया गया। दूसरी साइड पर देखें तो सेम टू सेम 70 CD70 की तरह इधर भी जो है आपको सबसे ऊपर हेडलाइट ऑन ऑफ की ऑप्शन मिल जाती है। इसके अलावा हेडलाइट डिपर की ऑप्शन है, यानी कि हाई और लो। और नीचे आपको इंडिकेटर की ऑप्शन मिल जाती है, जो कि एक ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं है इसमें। और इससे नीचे आपको हॉर्न की ऑप्शन मिल जाती है। उसके अलावा मैं आपको फ्रेंड्स बताता चलूँ, इसकी जो आप ये टैंकी देख सकते हैं, इसकी टैंकी में आपको बताता चलूँ कि 8.5 लीटर तक पेट्रोल आ सकता है। और एक कंफर्टेबल सीट भी आप देख सकते हैं।
अगर इसके टैंकी के कैप को देखा जाए तो उसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा कि उसमें क्या थोड़ी सी इन्होंने चेंजिंग लाई है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि बैक साइड पर इन्होंने ये ग्रिप भी दी है, यहाँ पर स्टील की ग्रिप लगाई गई है ताकि पीछे बैठने वाले का जो है बैलेंस बना रहे, और सीट के ऊपर यूनियन स्टार का मार्का भी आप देख सकते हैं। बैक साइड पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि एक नए डिज़ाइन की इसमें टेल लाइट लगाई गई है, और टेल लाइट में जो है वाइट कलर का भी इसमें जो है यूज़ किया गया है, रेड एंड वाइट है। इसके अलावा आप इशारे इसके देख सकते हैं चलते हुए, और अभी आप इसका जो है लेफ़्ट इशारा देख रहे हैं, आप राइट देख सकते हैं, इसका राइट इशारा चल रहा है। और आपको बताता चलूँ यहाँ पर आप अपनी नंबर प्लेट एडजस्ट कर सकते हैं जब आप इसको रजिस्टर करवा लेते हैं। उसके अलावा बैक मड गार्ड आप देख सकते हैं जो कि ऊपर से स्टील का है, और इसकी जो दुमची है वो प्लास्टिक की एडजस्ट की गई है। और बैक टायर की जो है आप ग्रिप देख सकते हैं, ये एक जिग-जैग टाइप ग्रिप है। फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की। आपको बताता चलूँ फ्रेंड्स, इसका जो इंजन है वो 4 स्ट्रोक OHC सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन है, और इसमें किसी किस्म की सेल्फ स्टार्ट ऑप्शन नहीं है। ये किक स्टार्ट मॉडल है। और आपको बताता चलूँ इसका जो साइलेंसर है वो हीट वाला साइलेंसर है। गलती से भी अगर आपका पाँव ऊपर आ जाए तो आपका पाँव को जो है जल सकता है, आपको पाँव को नुकसान पहुँच सकता है, तो लिहाजा एहतियात कीजिए, फुटरेस्ट पर ही अपना पाँव रखिए। तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको इसके पूरे की लुक दिखा रहा हूँ। ये एक डर्बी मॉडल है और 70 सीसी प्लस इसका मॉडल है। ये आप देख सकते हैं कि इसकी टैंकी और टापे पर इन्होंने एक दिलकश जो है इसका स्टिकर यानी कि इसके ग्राफिक्स को लगाया है, और इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि ये एक सेल्फ डिपॉजिट 70 सीसी मॉडल है, और इसके ऊपर इन्होंने यूरो 2 भी लिखा हुआ है। तो अभी आप इसकी जो है फ्रंट से देख रहे हैं इस बाइक को, और अभी इस साइड से जो दूसरी साइड से आपको दिखाता चलूँ। और फ्रेंड्स थोड़ी सी बात कर लेते हैं, साथ ही साथ हम इसकी जो है स्पेसिफिकेशन के बारे में आपको बताता चलूँ कि इसका जो बोर है वो 47.0 mm इसका बोर है, और जिसका स्ट्रोक है वो 41.4 mm इसका स्ट्रोक है। इसके अलावा कंप्रेशन रेशो की अगर बात करूँ तो 8.8:1 इसका कंप्रेशन रेशो है। और अगर अभी मैं यहाँ पर बात करूँ इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, तो फ्रेंड्स इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 136 mm इसका ग्राउंड क्लियरेंस है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके इंजन की और थोड़ी सी सैर करते हैं नीचे से। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस कंपनी ने अपने बाइक को नीचे से किस तरह का जो है तैयार किया है। ये आप देख सकते हैं कि इसकी कहीं से किसी किस्म की कोई ऑयल लीकेज नहीं है, और एक एक पेज के अंदर जो है एक एक इसके पुर्जे के अंदर आप देख सकते हैं कि सफाई नज़र आ रही है। वाकई यूनियन स्टार अगर कामयाब है रावलपिंडी इस्लामाबाद में, तो अपनी जो है कारकर्दगी की वजह से यूनियन स्टार यहाँ पर बहुत सेल होती है। और अगर कंपैरिजन किया जाए इसको हाई स्पीड के साथ, तो यहाँ पर जो है अभी फ़िलहाल हाई स्पीड और यूनियन स्टार का मुकाबला चल रहा है, अच्छा खासा मुकाबला चल रहा है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके डायमेंशन की। इसका जो लेंथ है वो 1897 इसकी लेंथ है, और 751 जो है इसकी विड्थ है, और 1014 mm इसकी जो है हाइट है। तो अभी बात कर लेते हैं कि ये बाइक जो है 1 लीटर में कितना किलोमीटर कर सकता है। तो फ्रेंड्स आपको बताता चलूँ इसका जो हेड सिलेंडर है वो 90 क्यूबिक सेंटीमीटर का है, और जिसकी वजह से ये बाइक जो है 50 to 55 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से जो है रन कर सकता है। उसके अलावा हम बात कर लेते हैं इसकी टॉप स्पीड। मैंने आपको बताई थी कि ये बाइक जो है 80 to 85 किलोमीटर पर हॉर के हिसाब से चलने की सलाहियत रखता है। यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं इसकी HP की। इसकी जो HP है वो 8 है, और अगर इसके हम टॉर्क की बात करें तो इसका जो टॉर्क है वो 6.5 इसका टॉर्क है। और अभी हम इसको जो है आपको स्टार्ट करके चेक करवाएंगे। उसके अलावा इसके जो है टापे में टूल बॉक्स में क्या क्या चीज़ें आती हैं आज आपको वो भी दिखाएंगे, और बात करेंगे लास्ट में इसकी प्राइस के बारे में। फ्रेंड्स आपको ये बाइक कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फिलहाल अभी हम स्टार्ट करते हैं इस बाइक को, दिखाते हैं। ये भी चेंज अच्छा, ये होंडा 125 वाला लगा रहे हैं। रहेगा ना तो सेट हो जाएगा। ये 0 RPM पे साउंड इसका थोड़ी सी अभी आपको 0 ये इसका जो अभी साउंड आप सुन रहे हैं 0 RPM पे। इसके अलावा अब अभी हम इसको जो है रेस देंगे
तो आप चेक करेंगे ज़रा सी रेस देने पर इसका साउंड कैसा होता है, और आगे जो स्टेप बाय स्टेप हम रेस इसकी बढ़ाएंगे तो आपको साथ साथ इसका साउंड चेक करवाते जाएंगे। ये ज़रा सी रेस दी है अभी हमने, नवा रेस थोड़ी शोर बढ़ाते हैं। ये टूल बॉक्स है आपका, और ये आप देख सकते हैं इसकी ये 10 की चाबी है, और इस तरफ आपकी ये 14 की चाबी है, ये है इसमें। इसके अलावा आपको ये ग्लास टाइप मिल जाता है। इसके अलावा ये कुछ पेज टाइप है इसके अंदर, जिसको आप इसमें डाल के यूज़ कर सकते हैं। देखें ये इसमें से निकल आता है, और इसके आप चेंज भी कर सकते हैं, इसके अंदर इजीली डल जाता है। इसमें आप इसको जो है इसके चेंज करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आपको एक और इसमें चाबी मिलती है, जिसमें आपको एक तरफ 12 का साइज़ मिल जाता है, और दूसरी तरफ आपको 8 का साइज़ मिल जाता है चाबियों में। ये टोटल इसकी टूल बॉक्स में से सामान निकलता है। इसके अलावा आपको ये मिलता है, जो आप अपना जो है इससे आप 70 सीसी का या फिर 125 सीसी का प्लग वगैरह ओपन करके प्लग साफ़ करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये जो है आई थिंक इसको इसमें डालकर यूज़ किया जाता है खोलने के लिए, इस तरह से। ये देखें, ये ऐसे इसमें डाल के आप इसमें प्लग में फिर फंसा कर इसको अपना प्लग खुद खोल के साफ़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने ये रिव्यू देखा, मैं उम्मीद करता हूँ रिव्यू तो आपको बहुत पसंद आया होगा। लेकिन यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस प्राइस की, जो है प्राइस के बारे में आपको बताता चलो फ्रेंड्स। इसकी जो प्राइस है वो है 42,500, जी हाँ 42,500 रुपए इसकी प्राइस है। और जो पहले हमारे पास मॉडल आता था उसकी थी 42,500 रुपए, यहाँ पर बढ़ा दिया गया। लेकिन यहाँ पर आपको ये भी बताता चलूं कि होंडा की तरह जो है सिर्फ वही मॉडल और सिर्फ ग्राफिक्स को चेंज नहीं किया गया। यहाँ पर हमें हेडलाइट की चेंजिंग नजर आई, यहाँ पर हमें जो है इंडिकेटर्स की चेंजिंग नजर आई, यहाँ पर हमें बैकलाइट की चेंजिंग नजर आई। उसके अलावा हमें यहाँ पर क्यूबिक सेंटीमीटर की चेंजिंग नजर आई। जो पहले आता था इसमें वो 78 सिलेंडर था, और अभी जो आ रहा है वो 90 क्यूबिक सेंटीमीटर आ रहा है। ये अपनी स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं। बहुत सी जगह पर आपको यही बाइक 2018 मॉडल जो है वो आपको 44 डिमांड किया जाएगा, या फिर उसके अलावा 45 डिमांड किया जाएगा। नहीं फ्रेंड्स, इसकी जो रियल प्राइस है वो 42,500 है। इससे ऊपर आपने इसकी जो है पे नहीं करना। उसके अलावा आपने इसका साउंड टेस्ट किया और इसके टूल बॉक्स को आज हमने आपको चेक करवाया। नीचे कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको इसका साउंड कैसा लगा। मुझे तो 70 सीसी के लिहाज से देखा जाए तो बाइक का जो साउंड है और बाइक की जो शेप है मुझे बहुत पसंद आई है, और इसके जो ग्राफिक्स हैं और इसकी जो देखें बाकी देखने में एक चेंज नजर आया है, एक लुक में थोड़ा सा इन्होंने चेंज किया है। वो ये कि एक फ्रंट से अगर देखा जाए तो पहले जो थी बिल्कुल स्केयर लाइट इसमें यूज की जाती थी, अभी जो है यूनियन स्टार वालों ने काफी अच्छा चेंज लेकर आए हैं इसमें। और बाकी रही स्पीड की बात, जो 90 क्यूबिक सेंटीमीटर होने की वजह से ये बाइक जो है 70 सीसी यानी कि जो हमारे 72 क्यूबिक सेंटीमीटर पर आते हैं या फिर हमारे 78 क्यूबिक सेंटीमीटर पर आते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो है 86 जो है क्यूबिक सेंटीमीटर में भी बाइक्स आते हैं, लेकिन 90 क्यूबिक सेंटीमीटर वाला बाइक जो है इन बाइक से एक तो इसकी पिक अच्छी होती है, और दूसरा ये कि लॉन्ग रेस में अगर देखा जाए तो ये बाइक जो है आगे निकल जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, ये रिव्यू अच्छा लगा है, तो इसको लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं इस तरह के मजे मजे के रिव्यूज आपके लिए लाता रहूं। तब तक के लिए इजाजत चाहूंगा इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।